şehirde şehit olup başlı kıtasın yanına başladı Aziz Mahallesi. Anamız katlanıp, oramız katlanıp çocukta etken numara tuttu. Ben hiç unuttum o şey ve o şey de yaptı. Kısı, ev hanımında, ev hatta, çorap, tekte, çocuğu, ev hanımın çarptı, çarptı, birini katına sadece çarptı, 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 Sırf da sırf ki tek insanlar yaşamalarını yarıyor. O da ötürü,
ਸਾਹਮਣੇ ਕੋਲ ਇਮਾਨ ਨਾਲ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਪੰਜਾਬੀ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਤੇ ਇਹ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕਿਸਾਨੋ ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬੀਓ ਤੇ ਸਿੱਖਾਂ ਆਪਣੀ ਆਨ ਸ਼ਾਨ ਤੇ ਪਗੜੀ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਾਨ ਬਣਾਈ ਹੈ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਅੰਦੋਲਨ ਦੇ ਨਾਲ ਉਸ ਅੰਦੋਲਨ ਨੂੰ ਥੋੜੀ ਚੋਟ ਲੱਗੀ ਸੀ ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਨੂੰ ਮੁੜ ਖੜਾ ਕਰਕੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਅੱਜ ਵੀ ਕੋਲਕਾਤਾ ਹੋਵੇ ਬੰਗਲੌਰ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਮਦਰਾਸ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਦੇਹਰਾਦੂਨ ਹੋਵੇ ਜਿੱਥੋਂ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਆਉਂਦਾ ਤੇ ਕਿਸਾਨ ਦੀ ਗੁਰ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ ਮੰਨਣ ਲਈ ਰਾਜੀ ਨਾਲ ਮੰਗੇ ਜ਼ੋਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਹੋਰ ਚੰਗਾ ਹੋਊਗਾ ਅਗਰ ਉਹਨਾਂ ਲੀਡਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬੀ ਤੇ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਇੱਕੋ ਵਿੱਚ ਇਹ ਗੱਲ ਬੜੇ ਮਾਣ ਦੀ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਪੰਜਾਬੀ ਕਿਸਾਨ ਤੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਹੌਸਲਾ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਬੰਦਾ ਇੱਕ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਦਿੱਤਾ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਲੋਕ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਕਿਸਾਨ ਆਮ ਜਨਤਾ ਮਿਸ ਕਰ ਜਨਤਾ ਇਹ ਸੋਚਦੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਕਰਦੇ ਨੇ ਜਿਹਨੇ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਆ ਕੇ ਬਾਰਡਰਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਦਿੱਲੀ ਨੂੰ ਘੇਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੈਅ ਕਰਨੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਔਰ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਨੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਬਾਕੀ ਹਿੱਸਿਆਂ ਤੋਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠੇ ਕਰਕੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਵੱਡੇ ਮੋਰਚਾ ਲਾਇਆ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਭਰਾਵਾਂ ਹਰਿਆਣੇ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਯੂਪੀ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਸਾਰੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਲਿਆ ਇਸ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅੱਜ ਅਥਾਹ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੈ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਮਿਤ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਿਸਾਨਾਂ ਤੋਂ ਸੁਚੇਤ ਹੋ ਕੇ ਸੰਯੁਕਤ ਕਿਸਾਨ ਮੋਰਚਾ ਲਗਾਤਾਰ ਆਪਣੀ ਸੱਦੇ ਦੇ ਰਿਹਾ ਅੱਜ ਦੋ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਸੱਦੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸੀ ਚਾਰਾ ਪਿੰਡ ਦੇ ਚਾਰਸੇ ਮਨਾਉਂਦਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਪੀਲ ਕਰਦਾ ਕਿ ਆਪੋ ਆਪਣੇ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫੋਨ ਕਰੋ ਸਾਰੇ ਘਰਾਂ ਦੁਕਾਨਾਂ ਦੇ ਦਫ਼ਤਰਾਂ ਤੇ ਸਾਰੀਆਂ ਕਾਰਾਂ ਜੀਪਾਂ ਤੇ ਹੋਰ ਵਾਲੀ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅੱਜ ਸ਼ਾਮ ਤੱਕ ਕਾਲੇ ਝੰਡੇ ਲੱਗ ਜਾਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਹੱਥ ਖੜੇ ਕਰਕੇ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦਿਓ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਾਨੂੰਨ ਮਾਤਰਾ ਦੀ ਝਗੜਾ ਪਿੱਛਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਊਗਾ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਤੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਜਿੱਥੇ ਸੌ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜੈਅੰਤੀ ਰੱਖੀ ਹੋਈ ਹੈ ਆਪ ਨੂੰ ਇਸਤਰੀ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਮੰਤਰੀ ਇਸਤਰੀ ਦੇ ਬਾਦਲਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੱਡੇ ਪੱਧਰ ਤੇ ਇਸਤਰੀਆਂ ਨੂੰ ਬੀਬੀਆਂ ਨੂੰ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾਉਣਾ ਆਪਾਂ ਮੰਤਰੀ ਇਸਤਰੀ ਜਿੱਤ ਨੂੰ ਇਸਤਰੀ ਕਿਸਾਨ ਜਿੱਤ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਮਨਾਉਣਾ ਔਰ ਮੇਰੀ ਅਪੀਲ ਹੈ ਸਾਰੇ ਕਿਸਾਨ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਬੀਬੀਆਂ ਨੂੰ ਕਿ ਅੱਜ ਮਾਰਚ ਤੱਕ ਅਗਰ ਹੋ ਸਕੇ ਆਪਣੀਆਂ ਬੀਬੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਖੁਸ਼ਰੰਤੀ ਦੁਪੱਟੇ ਲੈ ਕੇ ਮਿਲੇ ਚੇਲੇ ਆਏ ਨੇ ਖੁਸ਼ਰੰਤੀ ਦੁਪੱਟਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਛੱਡ ਕੇ ਆਪਣਾ ਕੁਮਾਂਤਰੀ ਜੀ ਸੁਣਾਓ ਕੁਮਾਂਤਰੀ ਜੀ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਹੋਏ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦੋਲਨ ਦੀ ਹਮਾਇਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਭਾਸ਼ਣ ਕਰਨ ਆਪਣੀ ਹਰ ਵਿਚਾਰ ਰੱਖਣ ਅਤੇ ਮੇਰੀ ਅਪੀਲ ਹੈ ਸਾਡੇ ਮਰਦ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਕਿ ਆਪਾਂ ਵੀ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਦੀ ਇਹ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਖੁਸ਼ਰੰਤੀ ਪੱਤਰਾ ਵੱਲ ਮੂੰਹ ਕਰੀਏ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਦਾ 23 ਮਾਰਚ ਆ ਰਿਹਾ ਤੇਈ ਮਾਰਚ ਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦੀ ਦੇਣਾ ਮੇਰਾ ਰੰਗ ਦੇ ਬਸੰਤੀ ਚੋਰਾ ਮੈਂ ਮੇਰਾ ਰੰਗ ਦੇ ਬਸੰਤੀ ਚੋਰਾ ਉਹਨਾਂ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਆਓ ਆਪਾਂ 23 ਮਾਰਚ ਤੱਕ ਬਸੰਤੀ ਰੰਗ ਦੇ ਨਾਲ ਇਸ ਮਾਹੌਲ ਨੂੰ ਇੱਕ ਜੋਸ਼ ਭਰੇ ਮਾਹੌਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖੀਏ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਅੱਗੇ ਮੇਰੀ ਅਪੀਲ ਹੈ ਕਿ ਆਪਾਂ ਅੱਗੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੰਮ ਦੇ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸੰਯੁਕਤ ਕਿਸਾਨ ਮੋਰਚੇ ਵੱਲੋਂ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅੱਜ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਸੈਂਕੜੇ ਟਰਾਲੀਆਂ ਆਈਆਂ ਨੇ ਪੰਨੂ ਸਤਨਾਮ ਸਿੰਘ ਪੰਨੂ ਹੋਣਾ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਕਰਦੇ ਔਰ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਸਾਡੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬੱਤੀ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਨੇ ਸੰਯੁਕਤ ਕਿਸਾਨ ਮੋਰਚੇ ਵੱਲੋਂ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜੇ ਇੱਕ ਟਰੰਕੇ ਇੱਕ ਟਰਾਲੀ ਦੀ ਲਾਗੇ ਪਾਵੋ ਇੱਕ ਟਰਾਲੀ ਦਾ ਡੀਜ਼ਲ ਪਿੰਡ ਤੂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਇੱਕ ਟਰਾਲੀ ਦੇ ਬੰਦੇ 2000 ਪਿੰਡਾਂ ਤੋਂ ਆ ਸਕਦੇ ਨੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਮੇਰੀ ਅਪੀਲ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਨੌਜਵਾਨੀ ਹੋਏ ਅੰਦੋਲਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਹੀ
সেই করে কত নাম আমি তার করে ওই আমার শুরু করি সবে আপনাকে সুরদিয় তাহাতে মানব রাজা তাহলে বলে দেখে ওই মজবুত হলে এই নাও না কিন্তু আমি তোমাকে সন্দেশ দিলাম ਪੰਜਾਬੀ ਦੀ ਲੜਾਈ ਅੱਗੇ ਕਿੱਦਾਂ ਸੀ ਇਕੱਠੇ ਹੋਣ ਦਾ ਵਿਕਾਸ
ਰੋਸ ਕਰਨਾ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਵਿਚਾਰ ਕਰਨਾ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰਨਾ ਤਾਂ ਮਾਜ ਉਸ ਤਾਂ ਦੇ ਬੜਾ ਸ਼ਾਮਾ ਮਾਰਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਦੋਨੋਂ ਚੱਲਣਾ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੇ ਸੰਘਰਸ਼ ਦਾ ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਪੰਜਾਬੀ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਦੇਸ਼ ਆਪਣੇ ਤੌਰ ਤੇ ਖੜਾ ਹੋਇਆ ਲਹਿਰਾਂ ਗੋਰੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਰਿਹਾ ਔਰ ਅੱਜ ਕਾਲੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਜਵਾਬ ਹੈ ਆਜ਼ਾਦੀ ਰਵਾਨੀ ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਕਾਰਨ ਦਾ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਜਵਾਬ ਜਮੀਨਾਂ ਦੀ ਰੱਖਿਆ ਕਰਨ ਦੀ ਲੜਾਈ ਆ ਬਸ ਪਿਆਰੇ ਸਾਥੀਓ ਜਿਹੜਾ ਥੋੜਾ ਵਿਚਾਰ ਬੰਦ ਹੋਇਆ ਸੀ ਇਹ ਅਸੀਂ ਪੂਰਾ ਮੁਤਾਬੇ ਨਾਲ ਹੋਰ ਬੰਦ ਕਰ ਲਈਏ ਉਹਨਾਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਉਹਨਾਂ ਹਾਕਮਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣ ਲਈ ਤਿਆਰ ਨੇ ਆਪਾਂ ਪੂਰਾ ਮੁਤਾਬੇ ਨਾਲ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਸਾਰੇ ਮੁੱਦਾ ਦੇ ਕਰ ਸਕੀਏ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸੁਣਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਦੀ ਘੋਸ਼ਣਾ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਐਸੇ ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨ ਜੀ ਜੀ ਕਰਕੇ ਪਾਸ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ ਤਾਂ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਗਏ ਨੇ ਕਿਸੇ ਕਾਰਨ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਜਵਾਨਾਂ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਜਾ ਬਸ ਹਾਕਮ ਨੇ ਬਣਾਇਆ ਉਹ ਸੁਲਤਾਨੀਆ ਕੱਟੀਆਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਔਰ ਕਿਤੇ
ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਈ ਮੁਕੱਦਮੇ ਦੇਸ਼ ਕੋਈ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਕੀਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਹੋਵੇ ਮੋਦੀ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਹੋਵੇ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਹੋਵੇ ਉਹ ਦੇਸ਼ ਕੋਈ ਹੈ ਦੇਸ਼ ਕੋਈ ਕੌਣ ਹੈ ਜੋ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਹੋਵੇ ਔਰ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਕਿਸਾਨ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਮਜ਼ਦੂਰ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦਿਵਾਈ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਰਾਖੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਅੰਨਦਾਤਾ ਨੇ ਸਾਰੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤਮਾਸ ਰਹੇ ਨੇ ਅੱਜ ਉਹ ਸਾਰੇ ਦੇਸ਼ ਤੋੜ ਰਿਹਾ ਜੀ ਔਰ ਮਾਨੋ ਸਪੀਕ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿਸੇ ਨੇ ਵੀ ਕਿਹਾ ਉਹ ਵਿਸ਼ਾ ਰਹੀ ਹੋਏ ਕੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਆਪਣੀ ਵੀ ਮਰਜ਼ੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ ਜਾਂ ਮਰਜ਼ੀ ਦੀ ਜ਼ਮੀਨ ਹੈ ਉਹ ਰੱਖਣੀ ਹੈ ਸਾਰੇ ਦੇਸ਼ ਤੋੜ ਰਿਹਾ ਜੀ ਜਿਹਨੂੰ ਦੇਸ਼ ਤੋੜ ਵੀ ਕਿਹਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਆ ਜ਼ਮੀਨ ਤੋੜਨਾ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਫ਼ ਕੇ ਹੈ ਉਹ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਸਮਝ ਆ ਜਾਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਬਰੇਸ਼ਾ ਦੇ ਲੋਕ ਭਾਵੇਂ ਵੀ ਵੈਸੇ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਹੋਵੇ ਅਮਰੀਕਾ ਤੋਂ ਹੋਵੇ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਦੀ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਹੈ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਮਤੇ ਪਾਸ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਇੱਕ ਕਹਿ ਰਹੇ ਖੇਤੀ ਦੀ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਸਾਧਨਾਂ ਦੀ ਖੇਤੀ ਦੀ ਬਰਬਾਦੀ ਦਾ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ ਸਾਡੀ ਜ਼ਮੀਨ ਨੂੰ ਹਰਾਮ ਦਾ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ ਇਹਦਾ ਤਾਂ ਬੰਦਾ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਪਾਰਲੀ ਗੱਲ ਇਹ ਕਹੀ ਕਿ ਜੇ ਜ਼ਮੀਨ ਦੀ ਬਹਾਲੀ ਕਰੋ ਜਿਹੜੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੇ ਸੌਦਾ ਪੈ ਰਿਹਾ ਹੈ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਹੱਕ ਹਕੂਕ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਆਜ਼ਾਦੀ ਜੋ ਕੌਮੀ ਸੰਵਿਧਾਨ ਮਿਲੀ ਉਹ ਹੱਕ ਨੂੰ ਬਹਾਲ ਕਰੋ ਸਾਰੇ ਸਾਥੀਓ ਪਰਸੋਂ ਵੀ ਜਿੱਤ ਗਏ ਸਾਡੀ ਮੀਟਿੰਗ ਦੀ ਕੋਲੋਂ ਉਹ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਕੀਤੀ ਗਈ ਪ੍ਰੈਸ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਫੋਨ ਕੀਤੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੇ ਕੇਸ ਕੀ ਕੀਤਾ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਕੇਸ ਕੀ ਕੀਤਾ ਉਹਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨੇ ਕੇਸ ਕੀ ਕੀਤਾ ਬੜੀਆ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਸਾਨੂੰ ਕੀਤੇ ਸਾਡੀ ਜਗ੍ਹਾ ਬੜੀ ਸਪਸ਼ਟ ਹੈ ਮੈਂ ਕੋਈ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਸਾਡੇ ਮੋਰਚੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਸੂਚਨਾ ਮੋਰਚੇ ਦਾ ਇਤਿਹਾਸ ਦਾ ਦਵਾ ਹੈ ਉਹ ਮੈਂ
ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਵੇ ਜਿਹੜਾ
Thank you.
Kapıları, koyun, kapıları, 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 kapıları
ਤੇ
Thank you.
ਮਾਸਤੇ ਚਲੇ ਆਪਾਂ ਦੌਰ ਬਾਤੇ ਚਲੇ ਅੱਛੇ ਚਲੇ ਮੋਟਰ ਸਾਈਕਲ ਮਾਸਤੇ ਚਲੇ ਗੱਡੀ ਚਲੋ ਆਪਾਂ ਰਾਜਾ ਕੋਟੇ ਗਿਆ ਆਪਾਂ ਦੇਖੀ ਵਾਲਾ ਪੁੱਛਿਆ ਆਜਾਨ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਬੜੇ ਚਾਹੇ ਵਾਲੇ ਦਿੱਤੀ ਬੰਦ ਰੋਕਣ ਲਈ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਸਾਥੀਆਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਦਾ ਰਾਜੇ ਉਹ ਵੀ ਧੱਕੇ ਵਿੱਚ
ਪੋਜੂ ਪਾਣੀ ਵੀ ਕਰ ਲੱਗੇ ਆ ਬੱਚੇ ਪੈਦਾ ਕਰਨਾ ਚਲੇ ਜਾਣਾ ਖਾਣਾ ਪੀਣਾ ਇਹ ਪੋਜੂ ਪਾਣੀ ਵੀ ਕਰਦੇ ਆ ਪਰ ਕਿਉਂਕਿ ਮਨੁੱਖ ਸਮਾਜੀ ਜੀਵ ਆ ਜੇ ਸਮਾਜ ਦੀ ਕੋਠੀ ਕਰੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਜੀਵੇ ਕੀ ਕਰਦੇ ਆ ਸਮਾਜੀ ਜੀਵ ਨਹੀਂ ਬਣਦੇ ਮਨੁੱਖ ਜਿਹੜਾ ਸਭ ਤੋਂ ਦੂਜੇ ਦੇ ਕੋਲ ਚੜੇ ਸਮਾਜ ਦੇ ਕੋਲ ਚੜੇ ਜਿਹੜੀ ਸਮਾਜ ਦੇ ਕੀਤਾ ਉਹ ਮੁਕਾਬਲੇ ਜਾਵਾਂਗੇ ਉਹਨੂੰ ਜਿੱਤੇ ਜਾਵਾਂਗੇ
हमारा परिवार का पालन करना हो सकता है मोदी जी, आप बताइए हो सकता है क्या?
होगा। क्योंकि हमको पूरा धर्म मिलना चाहिए, गर्भ मुक्ति चाहिए, ये हम लेकर हमारा आंदोलन चलाया था। वो आंदोलन को आगे करके हमारा दम की फांसी करके ये यमुनोत्री का कानून लागू करने के लिए ये तैयार नहीं हो रहा है। तो वो क्या कर रहा है? वो भी कर रहा है हमारा खेती को कंपनी लेन के लिए आओ सहेंगे हम क्या सकता आप लोग, ये नहीं सुन सकता। इसलिए आंदोलन है, हमको पीछे हटने के लिए जगह नहीं है। थोड़ी सी तो हम पीछे रहेगा, पीछे हटने का होगा, हमको आगे ही चलना पड़ेगा, हमको लेकर ही आगे चलना पड़ेगा। हम मेरे को रहा है आज के लेते को ये जो ऐसे नहीं हुआ है। पांच गंडे ये रास्ता इस तरह बंद हुआ नहीं है। पांच गंडे ये नया रास्ता है। पहले इंडिया रिंग रोड था, जिसको इंडिया रिंग रोड बना, जो आउटर रिंग रोड बनाया, अभी आउटर रिंग रोड का भी यहाँ है। कई तरह को खाइए बोलकर हमारा राजधानी है दिल्ली। ये राजधानी के लिए कितना नेशनल हाईवे कितना तैयार रहा है, देश का चारों तरफ तैयार रहा है। वो सारे नेशनल हाईवे को इकट्ठा करने वाला ध्यान संजय है। ये जो कैंटी बोलता है वो कैंटी को भारत के इतिहास में पहले बार किसान अपने साथ से लोग रहता है, लोग रहता है। क्योंकि आप कितना ताकत है आपका पास में कोई मोदी जी आपको हम किए हैं। हमारा ये शांतिपूर्ण तरीके से आंदोलन है, लेकिन यह आंदोलन को सुना देखिए कौन सारा दिन के बाद आंदोलन दिया जा रहा है। यह आंदोलन में हमारा सारे देश का सारे बच्चों अपने दम से प्रेरित होकर अभी नया काम को भी गया है। हमारा जनता वो जनता अभी खतरे में है, हमारा जनता खतरे में है। आप किसी से बातचीत करें, किसी से बात करने किसी हमले से एक नहीं दीजिए है, एक पिक्चर में नहीं दिए उसे। आप कौन भी हो, आप ये हो ना सांस्कृति हो, आपको उत्तर जब कोई आप बना रहा है वो नहीं दीजिए बता। इसी तरह वो मांगनी है, क्या नेता की शक्ति है, उनका क्या, उनका कुशलता, उनका क्या दोष किया, उनका दोष हमारा समर्थन है। देश का किसानों का आंदोलन के समर्थन में उन्होंने ठीक किया, उनका किया से जब कोई समर्थ खड़ा किया उन्होंने। हमारे व्यक्ति भी असली है, व्यक्तियों का सभी सांसदों का सभी है। इसका तरीका तुम्हें यहां पर जानता है, एक व्यक्ति है पांच साल का, उन्होंने अपने समर्थन देना उनको पकड़कर उनको जेल में डालने के लिए ले गया, जेल में डाल दिया, कैसे डाल दिया। यह कोई कहानी है दिल्ली का पुलिस पुलिस ऑफिसर हम गाँव का ये बच्चियों को उनको यहाँ ले आना चाहिए। तो हमारा मानदंड है, हमारा हेड मिनिस्टर का मानदंड, मिनिस्ट्री का मानदंड है, जिसके आधार पर कर्नाटक का मजिस्ट्रेट का पास से एक जाना चाहिए। शांति निवारण करने का अधिकार पुलिस को नहीं है, वो कर्नाटक का मजिस्ट्रेट का पास है। उनको हमारा बच्चों को कितना पढ़ने का पड़ी, क्या कानून का मामला है पड़ी। अभी देखो हमें समर्थन दिया हरियाणा, उनका नाम है बेटा सुंदो, उनका ऊपर बेटा है ईको बेटा, एक बेटा बेटा है उसके ऊपर अभी जांच कर रहा है। हमारा समर्थन में कोई भी बात लेना हो, इशारा हो, चर्चा हो, कोई भी बात से विदेश कर बताया उनका भी निंदा कर रहा है। ये क्या बताओ, ये जनता को कदम रखते कदम रखता है मोदी जी का सरकार।
अधिकारों को जमानत नहीं मिलते सभी मिलते हम यहाँ से खेल रहे हैं हम कहते हैं बच्ची को जमानत मिला यही तो मिलेगा यही मिलेगा मैं चल रहा हूँ कर रहा हूँ जल्द कर रहा हूँ हम से लड़ने रहे हैं यहाँ से तो ही लोग हम किसान हम तो ही लोग जान दे रहे हो बेटे को ये क्यों हमारा देश का संपत्ति है हमारा राज्य हमारा देश का संपत्ति है हमारा बीमा हमारा राज्य हमारा देश ये सब हमारा देश का हमारा संपत्ति है वो संपत्ति को बिक्री कर रहा है ये संपत्ति को ये लोग बिक्री कर रहा है चाहे देश का काम हो क्या विदेशी कंपनियों को हमारा रोज का बिक्री करने वाला लोग है वो निजी जन के खिलाफ है जब हमारा खुद को लग रहा है हम भी घोषणा किया समर्थन देंगे आने वाले पंद्रह को आने वाले पंद्रह को सारे देश का कैंड नंबर का और इंडिया क्रांति कर रहा है पंद्रह सौ को और हमने इसके लिए घोषणा किया इसके का भी दफ्तर यहाँ रसोई मंडल का भी दफ्तर इकट्ठा होकर राज्य का भी दफ्तर किया आने वाले पंद्रह ये जो मार्च है वो पंद्रह का आगे हम भी चलते हैं हम भी कोई करते हैं तो तीन चार रुपए हम बनाएंगे सारा देश को बनाएंगे उसी दिन किसान मजदूर का साथ रेलवे स्टेशन का सामने प्रदर्शन करेगा तो हम किसानों को कितने बड़ा बन रहा है बुजुर्गों नौजवान साथियों तथा मात्र सचिव
साथियों सबसे पहले मैं इस आंदोलन में वो शहीद हुए साथी उनको नमन करता हूँ। दूसरा जो दो दिन तक सफलतापूर्वक आपने ये आंदोलन चलाया इसके लिए मैं आपको बधाई देता हूँ। साथियों हमें इस मसले को समझने के लिए मंथन करने की आवश्यकता है। साथियों आप ये देखेंगे इस देश का किसान एक दाने से 100 दाने 500 दाने पैदा करता है। क्यों आखिर गरीब क्यों है? दो आदमी एक दाने से 1000 दाने पैदा करता है उसका गरीब होने का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। फिर भी वो गरीब है तो आखिर क्यों है? एक मजदूर जो दिन रात उत्पादन करता है फिर भी वो गरीब है वो क्यों गरीब है? इस बात के ऊपर मंथन करने की आवश्यकता है। साथियों एग्रीकल्चर प्रोजेक्ट को मनमाने भाव से रूटा जा रहा है और वहां पर कैबिनेट उसको मनमाने भाव से देश के मालोमाल होता जा रहा है। इसीलिए इंडस्ट्री का प्रोटेक्शन मजदूर के हाथ से छीन करके देश की जनता को महंगे में बेचकर देश की जनता की खेत पर टाटा डाला जा रहा है। अब इस संयंत्र को समझने के लिए हमें ये भी जानने की आवश्यकता है कि आखिर ऐसा क्यों है। साथियों इस देश के अंदर 85% लोग हैं जो मेहनत करते हैं खटते हैं उत्पादन करते हैं। आप पार्टी के अंदर 85% वो लोग हैं जो उत्पादन को हटते हैं और उनकी कटोरियों में दिनों दिन इजाफा होता जा रहा है। इस देश की सरकारें इस देश की राजनीतिक पार्टियां इस देश के कैबिनेट के पैसे से राजनीति कर रही है। इस वजह से एग्रीकल्चर प्रोडक्शन इंडस्ट्री प्रोडक्शन पर इस देश के कैबिनेट ने कब्जा कर लिया। किसी तरह से इस देश की पार्टियां में जो लॉ प्रोडक्शन का बड़ा खाना है उसके ऊपर भी कब्जा कर रखा है। पार्लियामेंट के अंदर जो कानून पास होते हैं वो बिल पास होते हैं जो आम जनता का शोषण करवाते हैं और इस देश को गारंटी के जरूर पाते हैं। इसी कड़ी में काले बिल जो 30% कानून आए बताए गए वो भी इसी कड़ी का हिस्सा है। देश के तमाम प्रधान क्षेत्रों में किसी भी क्षेत्र के किसानों सरकार से कभी भी इन कानूनों की मांग नहीं की। किसान संगठनों दिल्ली के अंदर जबरदस्त विरोध किया था। विरोध के बावजूद ये कानून जो खोपे गए इस देश के अदानी और अंबानी की गोरखी को इजाफा करने के लिए ये खोपे गए। ये देश की रोजी और रोटी को तिजोरी में बंद करना चाहते हैं और किसान संगठनों ने भारत के तमाम किसानों ने भारत के तमाम मेहनत आवाज ने ये फैसला लिया है कि किसी भी सूरत में रोजी रोटी को कमजोरी में बंद नहीं होने देंगे। साथियों भारत में सबसे बड़ा मदर उत्पादन का फील्ड है तो एग्रीकल्चर फील्ड है। एग्रीकल्चर फील्ड और एग्रीकल्चर प्रोडक्शन कई देश का पैसा कब्जा कमाना चाहता है और मनमाना मुनाफा कमाना चाहता है। साथियों आंदोलन पंजाब से शुरू था लेकिन ये आज आंदोलन क्षेत्रीय आंदोलन की सीमा पार करके राष्ट्रीय सामुदायिक आंदोलन की सीमा पार करके किसान क्रांति में परिवर्तित हो चुका है। भारत का हर कोना आंदोलन है। भारत का हर गांव आंदोलन है। जहां किसान है वहीं आंदोलन है। लेकिन जो रेखा हर कानून पर मुस्लिम हुई है कौन सी स्वतंत्रता सीतावरण कर रही है किसान के ऊपर अब संप्रयोग कर रही है। उग्रवादी आतंकवादी अलगाववादी टुकड़ा टुकड़ा ये जो है एक धर्म की बात है। ये देश का प्रधानमंत्री
देश का प्रधानमंत्री कार्य करके देश के अदानी और अंबानी का प्रधानमंत्री हो गया है। आज हम लोगों की रोजी रोटी को छीनना चाहते हैं तो हमें भी चाहिए कि उनकी राजनीतिक रोजी और राजनीतिक जमीन छीन लो। तो फैसला किया समितियां फैसला किया। मैं समझना चाहता हूं कि पूरे देश में उनकी तोड़ फोड़ने की आवश्यकता है। मौजूदा सरकार लूट और फूट की राजनीति देश के अंदर चला रही है और इस देश में हर मोदी को लागू कर रखा है। देश का मीडिया देश की तमाम एजेंसियों को अपने हक से लूट सरकार कर रही है। देश के आम मेहनत आवाम के खिलाफ जो है उसको लूट कर रही है। साथियों जहां सतर्क और सचेत रहने की आवश्यकता है और आज जो अपनी संयुक्त मोर्चा है उसकी हर नीति हर मोर को फॉलो करने की आवश्यकता है। गांव गांव में इस आंदोलन की समस्या का भी करने की आवश्यकता है। जन जन तक इसको पहुंचाने की आवश्यकता है। ये तमाम बातें हम लोगों को करनी होगी। हमारा संगठन ऑल इंडिया किसान खेत मजदूर संगठन लंबे समय से इस लड़ाई में तमाम किसान संगठनों के साथ कंधा से कंधा लगा के संघर्ष कर रहा। मैं अपने संगठन की तरफ से वादा करता हूँ लड़ाई कितनी लंबी चले लड़ाई किसी भी ढंग से चले हमारा संगठन ऑल इंडिया किसान खेत मजदूर संगठन कोई भी कुर्बानी देने से पीछे नहीं हटेगा। साथियों ये रोजी रोटी का सवाल है, बच्चों के भविष्य का सवाल है, हम लोगों की जिंदगी का सवाल है। कानून को रद्द करवाना हमें की आवश्यकता है। इसके लिए हमें चाहे कोई भी किस्मत चुना दुकानी पड़े कानून को रद्द करवा करके ही कर लेंगे। साथियों अगर ऐसा नहीं हुआ आने वाली अधिवेशन हम लोगों को कार्य करेगी इतिहास हमें कार्य करेगा। इसलिए आवश्यकता है लड़ाई करने की आवश्यकता है। साथियों भड़कावादी आतंकवादी उग्रवादी टुकड़ा टुकड़ा करने वाले लोग हैं जो देश के अंदर जाति धर्म भाषा और क्षेत्र की राजनीति कर रहे हैं और देश के टुकड़े टुकड़े कर रहे हैं। देश में संप्रदायता का जहर चला रहे हैं। वोट की राजनीति करने के लिए हर खतर से गिरने का वो काम करते हैं। जिनमें लिखा के अपनी सामान्यता राजनीति कोई जीत बाकी नहीं है। जीत को दौर दिखाने के लिए हम लोगों को एक सुख दर्द हमें की आवश्यकता है। मैं तमाम राज्यों के लिए अपील करूंगा कि उनको सामने आगे बढ़ो जीत आपको हरा रखने मिलेगी। संचालक महाजन हमें दिया मानी का भाई हूं आप लोगों ने मैं सुना जिसके लिए आप लोगों का मेरा भाई हूं। बैठने से पहले मैं तो नारे लगाया करता हूं उम्मीद करता हूं किसान संघर्ष श्रेष्ठ करो किसान संघर्ष श्रेष्ठ करो। Gracias.
Thank you.